सो फाइनली मैंने वंदे भारत ट्रेन का सफ़र कर ही लिया एंड दिस इज़ व्हाट आई गॉट इन द स्नैक्स। सो मुझे मिला था ये टी किट, जिसके साथ मुझे गर्म पानी नहीं मिला था, काफ़ी लेट मिला था बनाया। साथ में मिला था ये चिवड़ा जो कि ऑब्वियसली टेस्टी होता है। ये बालाजी की कचौड़ी, इट वाज फाइन। एंड मुझे एक सैनिटाइज़र मिला था। उसके साथ मुझे मिला था ये रियल का जूस। उसके साथ ही साथ मुझे चिक्की मिली थी एंड एक केचप का छोटा पैकेट मिला था दैट आई कैन ईट कचौड़ी विथ केचप एंड एक हैंड वाइप्स। नाउ आई रियली वांट टू आस्क कि इन्होंने ये कचौड़ी गरम कैसे थी? बिकॉज़ बेसिकली ये पॉलीथीन में थी, गरम थी। इवन आप माइक्रोवेव करेंगे या फिर ओवन में करेंगे तो ये कैसे इतना गरम था? आई जस्ट वांट टू नो। बट कचौड़ी वाज़ फाइन, गरम थी, क्रिस्प था, टेस्टफुल थी, केचप के साथ और टेस्टी लग रही थी। एंड उसके साथ मैं चाह रही थी चाय, बट सिंस आई डोंट हैव अ हॉट वाटर और कोई दिखा भी नहीं तो मैं किसी से पूछ भी नहीं सकती थी, तो मैंने ये जूस पिया, बाकी सब अपने बैग में रखा। एंड या दैट्स इट।